ये कृष्ण तुलसी है, इसे श्यामा तुलसी भी कहते हैं और औषधि गुणों से देखा जाए तो ये तुलसी सबसे ज़्यादा उत्तम मानी जाती है। सिर दर्द, स्ट्रेस, एंजाइटी और श्वास संबंधित रोगों में ये तुलसी रामबाण की तरह काम करता है। तो इसका यूज़ कैसे करना है? तो बहुत आसान है। आप सुबह खाली पेट 5 से 7 तुलसी के पत्ते का काढ़ा बनाकर ले सकते हो, या तो तुलसी के पत्ते से स्टीम इनहेलेशन कर सकते हो, या ओवरऑल हेल्थ को मेंटेन करने के लिए 10 से 15 तुलसी के पत्ते को क्रश करके 1 से 1.5 लीटर पानी में डालकर पूरे दिन वो पानी पी सकते हो। तो अगर आप इनमें से किसी भी समस्याओं से परेशान रहते हो तो आप ये करना स्टार्ट करो और ऐसे ही हेल्थ टिप्स के लिए इस पेज को फॉलो करो।